तो चलिए आज की वीडियो में जानते हैं बोट अपने कॉम्पिटिटर को कैसे खत्म करता है। आपको एक ब्रांड याद होगा हैमर, जिसके फाउंडर है रोहित नंदवानी, जो कि अपने प्रोडक्ट को शार्क टैंक पर लेकर आए थे। इनके टॉप प्रोडक्ट्स हैं हेडफोन, इलेक्ट्रिक टूथब्रश, वायरलेस चार्जर और वॉचेस। इनका आस्क था 30 lakhs फॉर 3% इक्विटी। 2020 में इनकी सेल हुई है 2.5 CR, 2021 में 5 CR और 2022 में 10 CR। इन्हें पहला ऑफर मिला अमन की तरफ से, जो कि था 1 CR फॉर 100% इक्विटी। सेकंड ऑफर इन्हें अनुभव और अश्मीर से मिला 1 crore फॉर 25% इक्विटी। फिर कुछ टाइम तक नेगोशिएट करने के बाद अमन का नया ऑफर आया 1 CR फॉर 40% इक्विटी। अश्मीर का भी एक नया ऑफर आया 1 CR फॉर 20% इक्विटी, लेकिन वो अमन के साथ ही जाना चाहते थे। ऐसे बोट ने अपने कॉम्पिटिटर को खत्म किया। ऐसी और वीडियो देखने के लिए इस पेज को फॉलो कर लीजिए।